अगर पीले पड़ जाते हैं तो प्लग जो है ख़राब हो जाते हैं। तो इस कंडीशन में जो है प्लग को चेंज करना पड़ता है। ये प्लग देख सकते हो, इसीलिए जो है इंजन इसका मिसफायर कर रहा है। और ये रहा ये होंडा योन, और गाड़ी में जो है पिकअप नहीं है, तो गाड़ी को लेके आए ट्रायल पे बढ़ो। तो दिखाने वाले हैं गाड़ी में प्रॉब्लम कहाँ है। ये पहला गियर, ये दूसरा गियर, और स्पीड मीटर की देख सकते हो फ्रेंड्स, स्पीड जो है ही नहीं है। पूरा एक्सीलेटर दबा, पूरा एक्सीलेटर जो है दबा है, और गाड़ी जो है अभी 40, और मीटर में कोई चेक इंजन लाइट नहीं है, और गियर जो है गाड़ी में तीसरा लगा है। गाड़ी जैसी भागने चाहिए, गाड़ी वैसी बिल्कुल भी नहीं भाग रही है, और एक्सीलेटर जो है पूरा दबा है। गाड़ी है ट्रायल पे, होंडा योन 2013-14 का मॉडल है। गाड़ी में बिल्कुल भी परफॉर्मेंस नहीं है, जैसा परफॉर्मेंस होना चाहिए गाड़ी में बिल्कुल भी परफॉर्मेंस नहीं है, और गाड़ी जो है 60 से ऊपर नहीं आ रही। डाला भाई ये चौथा डल गया, और मीटर देख सकते हो फ्रेंड्स, धीरे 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 करके गाड़ी 60 पे पहुंच जाती है, उसके ऊपर जो है गाड़ी नहीं जा रही है। तो दिखाने वाले हैं गाड़ी में प्रॉब्लम कहाँ पे है, प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। तो परफॉर्मेंस जो है गाड़ी में बिल्कुल भी नहीं है परफॉर्मेंस। तो गाड़ी को लेके चलते हैं शॉप पे, दिखाते हैं गाड़ी में प्रॉब्लम कहाँ। तो फ्रेंड्स गाड़ी जो थी शॉप पे आ चुकी है, और इग्निशन ऑन है। अब इसमें डीटीसी चेक करते हैं, गाड़ी में क्या डीटीसी भर रहा है, गाड़ी किस वजह से जो है गाड़ी पिकअप नहीं ले रही है। तो डायग्नोस कर लेते हैं गाड़ी में, देखते हैं क्या डीटीसी बनता है। होंडा योन 2014 का मॉडल। तो चलना है होंडा में। तो 16 पिन डीएलसी ऑटोमेटिक। तो इसने बिन नंबर जो है ले लिया है, और गाड़ी जो है हमारी 14 का मॉडल है। सिस्टम सिलेक्शन, इंजन कंट्रोल, रीड फॉल्ट कोड। तो फ्रेंड्स इसमें देख सकते हो, रैंडम मल्टीप्ले सिलेंडर मिसफायर डिटेक्ट P0300 और P0301 सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्ट प्रेजेंट में है, और P0302 इन सिलेंडर 2 मिसफायर डिटेक्ट। मतलब इस गाड़ी में जो है सिलेंडर 3, मतलब सारे जो सिलेंडर जो है इसके मिसफायर कर रहे हैं। देखो इसमें पहला सिलेंडर ये हो गया, दूसरा सिलेंडर ये हो गया, और तीसरा सिलेंडर ये हो गया। तो इसमें क्या है, तीनों सिलेंडर जो है इसके मिसफायर कर रहे हैं, और 2 वाला करके हिस्ट्री में आ गया, और 3 वाला जो है परसेंट में मतलब कन्फर्म में है। तो हमें सबसे पहले करना क्या है, इस गाड़ी की इग्निशन कॉइल, स्पार्क प्लग हमें चेक करना है। उसके बाद में देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, फॉल्ट क्या निकलता है, प्लग खराब निकलते हैं या इग्निशन कॉइल खराब निकलती है। तो चलते हैं गाड़ी के इंजन में। तो इंजन में चलने के बाद में गाड़ी को स्टार्ट करके एक एक सिलेंडर चेक करेंगे। तो एयर फिल्टर जो है गाड़ी का खुलवा देते हैं। तो गाड़ी का जो है एयर फिल्टर बाहर निकलवाते हैं। उसके बाद में गाड़ी को स्टार्ट करके सिलेंडर बाई सिलेंडर मिसफायरिंग चेक करते हैं, कौन सा प्लग जो है हमारा काम नहीं कर रहा है। तो फिल्टर खुलवाते हैं। तो फ्रेंड्स ये फिल्टर बॉडी यदि खुल चुकी है तो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। हमारा सेल्फ करो न्यूट्रल है। तो गाड़ी स्टार्ट, इंजन अभी साइलेंट है। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स, इंजन में जो है मिसिंग है, इंजन जो है इसका हिल रहा है, इंजन में जो है इसके मिसिंग है। तो हमें 1 बाई 1 जो है इसके प्लग जो है और लीड जो निकाल के हमें चेक करना है, लीडें इसकी जो है काम कर रही हैं या नहीं कर रही हैं। तो प्लग जो है इनके यहाँ से निकाल के देख सकते हो, गाड़ी स्लो हुई और गाड़ी में मिसिंग आ गई, ये आ गई मिसिंग। तो इसी वजह से जो है गाड़ी नहीं भाग रही है। तो नौजवान से कपलर जो है इसके निकालते हैं इग्निशन कॉइल की। उसके बाद में देखते हैं सिलेंडर हमारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये सिलेंडर निकल गया है, और देख सकते हो ये काम कर रहा है, स्लो कर रहा है, मगर काम कम कर रहा है, स्लो है। तो इसको लगा देते हैं, और इसका जो है ये सिलेंडर चेक करते हैं।
तो फ्रेंड देख सकते हो ये काम कर रहा है। तो इनमें थोड़ा लूजिंगपन है, स्लो है। तो इस वाले लास्ट वाले को चेक कर लेते हैं। तो ये भी सिलेंडर जो है काम कर रहा है। तो गाड़ी को बंद करके इसके स्पार्क प्लग जो है, स्पार्क प्लग बाहर निकलवाते हैं। बंद कर दो गाड़ी। तो तीनों सिलेंडर काम कर रहे हैं मगर कम कर रहे हैं। तो स्पार्क प्लग जो है इसके बाहर निकलवाते। खोलो स्पार्क प्लग। फ्रेंड्स प्लग जो थे नए आ चुके हैं, एनजीकी को ओरिजिनल प्लग जो है आ चुके हैं। और गाड़ी की जो प्लग है तो इसकी कंडीशन देख सकते हो प्लग की। ये प्लग जो है शॉर्ट हो चुके हैं। ये प्लग जो है यहाँ से अगर पीले पड़ जाते हैं तो प्लग जो है ख़राब हो जाते हैं। तो इस कंडीशन में जो है प्लग को चेंज करना पड़ता है। ये प्लग देख सकते हो, इसीलिए जो है इंजन इसका मिसफायर कर रहा है। और ये रहा तीसरा प्लग। तो कंडीशन फ्रेंड देख सकते हो। तो नए प्लग आ गए, वो प्लग खोलो। तो नए प्लग जो है इसके सबसे पहले प्लग चेंज करके देखते हैं। अगर गाड़ी नहीं आती है तो उसके बाद में इग्निशन कॉइल और इसकी लीड जो है लीड चेक करेंगे। तो ये नए प्लग आ चुके हैं। तो प्लगों को जो है कसवाते हैं, उसके बाद में देखते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। फ्रेंड्स फिटिंग जो थी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो स्कैनर लगा के अब गाड़ी में डीटीसी चेक कर लेते हैं, गाड़ी में डीटीसी क्या भर रहा है। क्योंकि सिलेंडर 1 सिलेंडर 2 जो था गाड़ी का मिसफायर कर रहा था, इसी कारण से जो है गाड़ी पिकअप नहीं ले रही थी। तो चलना है एशियन में और हुंडई। सोलह पिन ऑटोमेटिक। और गाड़ी जो है हमारी स्कैन हो चुकी है। व्हीकल ईयर 2014। सिस्टम सिलेक्शन, इंजन रीड कंट्रोल मॉड्यूल, रीड फॉल कोड। तो फ्रेंड देख सकते हो ये सारे जो कोड आ रहे थे P0300 रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्ट हिस्ट्री में हो गया डीटीसी। और सिलेंडर 1 का भी हिस्ट्री में है और सिलेंडर 2 का भी हिस्ट्री में है। सारे डीटीसी जो है इसके हिस्ट्री में चले गए। तो इन डीटीसी को क्लियर करते हैं, उसके बाद में गाड़ी को चला के देखते हैं कि हमारी गाड़ी जो पहले पिकअप नहीं ले रही थी अब पिकअप गाड़ी ले रही है या नहीं ले रही है। तो नो ट्रबल कोड हो चुका है। तो गाड़ी को लेके आ चुके हैं ट्रायल पे। तो गाड़ी को बढ़ाते हैं, मीटर दिखाने। तो फ्रेंड्स अब परफॉर्मेंस आया गाड़ी का। पहले तो ना गाड़ी उठ ही नहीं रही थी, जो गाड़ी अब उठ रही है। अब गाड़ी उठी है, इतनी गाड़ी नहीं जा रही। तो अभी देख सकते हो तीसरे गियर में गाड़ी जो है 60 क्रॉस कर चुकी है। आगे ट्रैफिक थोड़ा ज्यादा है तो ये 60 क्रॉस कर रही है गाड़ी। तीसरा गियर गाड़ी में लगा है अभी और ये तीसरा, ये डल गया चौथा। तो ये फ्रेंड्स जो है 80 पहुंचने वाली है गाड़ी। और गाड़ी पहले बिल्कुल दब के चल रही थी और गाड़ी में परफॉर्मेंस आता ही नहीं गाड़ी में। तो मीटर पे आप देख सकते हो गाड़ी जो 80 आ रही है, ये पहुंच गई 80। क्योंकि रोड पे जो है हमारे ट्रैफिक ज्यादा होता है। तो ये गाड़ी हमारी देख सकते हो पहले 40-50 इससे ऊपर गाड़ी नहीं निकल रही थी। ज्यादा अगर गाड़ी को खींचते तो गाड़ी 60 पहुंचती थी, उससे ऊपर गाड़ी जो थी नहीं जा रही थी। और फ्रेंड्स काम जो था हमारा हो चुका है, और गाड़ी जो थी हमारी आ चुकी है और गाड़ी में कोई चेक लाइट नहीं है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।